الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين ذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاة سامون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم. حضرات، آج ہمارے اعلامیہ نمبر 444 کے مطابق آخری آئٹم نظم حضرت بلال کا تجزیہ ڈاکٹر رخیل ہاشمی کے خطاب سے ہم استفادہ کریں گے. یہ محفل اقبال شناسی کی 679 نشست آج بتاریخ 12 سپٹمبر 2012 مطابق 24 شوال 1433 ہجری بروز چہارشنبہ بعد نماز عصر جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں منعقد ہو رہی ہے، اور اس کا آغاز قاری محمد برزا صاحب کے خوش اعلان قرات سے ہوا، اور خادم محفل غلام یزدانی آپ سے مخاطب ہے. نے ہماری کئی محفلوں کو گرمایا ہے، یہی نہیں کہ وہ اقبال شناسی کی محافل میں ہم سے مخاطب ہوئے ہیں، بلکہ انہوں نے ہمیں تاریخ اسلام کے محافل میں بھی اور شریعت انفارمیشن سروس کے محافلوں میں بھی انہوں نے ہمیں استفادے کا موقع دیا ہے. حضرات، مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہماری محافل ہمارے ہی چند حضرات کے توجہ کی وجہ سے ساری دنیا میں دیکھے جا رہے ہیں. چنانچہ ویب سائٹ کا جو ارینجمنٹ ہے، اس کی وجہ سے کئی لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. آپ سے میں اس وجہ سے گزارش کر رہا ہوں کہ بعض حضرات، آج یہ شاید کچھ کم ایک سال کا عرصہ ہو گیا ہے، لیکن اس کے باوجود اب وہ کہتے ہیں کہ صاحب ہمیں معلوم نہیں تھا ورنہ ہم دیکھتے. چنانچہ فارن کنٹریز میں اگر آپ کے عزیز اقارب ہیں تو ان کو لکھیے ویب سائٹ کا نمبر، اور ویب سائٹ کا اگر آپ تفصیل لکھ بھیجیں تو وہاں استفادہ کریں گے. ہمیں بعض مرتبہ اطلاعات ملتی ہیں شخصی طور پر یا ٹیلی فونز کے ذریعے کہ صاحب یہ ہم نے اس سے استفادہ کیا ہے ویب سائٹ کے اوپر. چنانچہ جن حضرات نے اس نیک کام میں حصہ لیا ہے، ان کا منشا بھی یہی تھا کہ اس چودیواری میں شہر حیدرآباد کے بڑے بڑے علماء کے جو خطاب ہوتے ہیں، اس سے ہم ہی کیوں استفادہ کریں، بلکہ جو لوگ یہاں گھروں میں اس سے نہیں آ سکتے ہیں یا کوئی وجوہات کی وجہ سے مجبور ہیں تو وہ گھر میں بھی سن سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کے عزیز و اقارب، تو آپ اس پہ ویب سائٹ کا نمبر بھی دیا ہوا ہے یہ بلیٹنز کے اوپر، وہ نمبر اگر آپ لکھ بھیجیں تو وہ لوگ اس سے استفادہ کر سکیں گے. میں آپ کا زیادہ وقت لیے بغیر آج کے ہمارے فاضل مقرر ڈاکٹر اخیل ہاشمی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ہی دیے ہوئے عنوان سے ہمیں استفادے کا موقع دیں. خطاب فرما. اللہ وبرکاتہ. اقبال شناسی کی اس نشست میں علامہ اقبال کی وہ نظم جو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ہے،
उसका कुछ तज़ियाती अंदाज जो इस तालिब इल्म के ज़हन व फ़िक्र में आया वो आपकी खदमत में पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ। असल बात यह है कि बांगे दरा में इकबाल ने हज़रत बिलाल पर दो नज़में लिखी। पहली नज़्म वो भी सिर्फ बिलाल के उनवान से लिखी गई और दूसरी भी बिलाल ही के उनवान से लिखी गई। इन दोनों नज़्मों में बावजूद ये कि एक रब्त, एक ताल्लुक, एक नस्बत, एक मोहब्बत, एक इश्क का एक गैर मामूली इजहार होता है, लेकिन पहली नज़्म आप अगर पढ़ते हैं, उसके क़रत करते हैं, तो उसकी कैफियत कुछ और है। जबकि दूसरी नज़्म में इकबाल ने जिस पहलू को वाज़े करने की कोशिश की, वो अपने अंदर एक ऐसी गैर मामूली कैफियत रखता है कि उसके क़रत के बाद इकबाल के जो एहसासात, एहसासात के साथ उनके जो जज्बात हैं, जो इस्लाम और दाई इस्लाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जो उनके दिल में जागुजी थी, जो मौजन थी, उसका अंदाज़ा करना ज़्यादा दुश्वार नहीं है। मैं अवलन इकबाल की वो नज़्म आपकी खदमत में कुछ अशार उसके पेश करूँ और उसकी थोड़ी सी तशरीह या तफसील में गए बग़ैर नफ्स मज़मून या फ़िक्र के एतबार से इकबाल ने अपने कलाम के ज़रिए से जिन बातों की तरफ इशारा किया है वो आपकी खदमत में रखूँ। ये बात ज़रूर याद रखिए, बल्कि इसको जहन के किसी गोशे से फरामोश न कीजिए कि इकबाल का सारा कलाम एक मकसदियत को लिए हुए होता है और वो मकसद कुछ और नहीं है। वो मकसद सिर्फ और सिर्फ ये कि इस्लाम की सरबुलंदी हो, मुसलमानों और खुसूसन दाईये इस्लाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का जो तरीक़ेकार अपनाना है। जैसा कि कुरान में खुद अल्लाह ताला ने एक शर्त के साथ मशरूत जैसे कहते हैं, साफ आयत में इरशाद फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबियूनी युहिब्बुकुम अल्लाह। कह दीजिए ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर बंदों को अल्लाह से मोहब्बत करना है, अगर मुझसे मोहब्बत करना है, वो इशारा परवरदिगार ने अपनी जानिब किया, कहा कि अगर मुझसे मोहब्बत करना हो तो फत्तबियूनी, तो फिर इत्तेबा करो किसकी, मेरी, वो माँ और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस। फत्तबियूनी तो उसका नतीजा क्या होगा, फत्तबियूनी युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। फिक्र की ये मंजिल आपके जहन में होनी चाहिए कि इकबाल ने इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहाँ पजा इजहार किया, दहर में इश्क़ मोहम्मद का उजाला किया। क्या आप पढ़ते जाइए तो मालूम ये हुआ कि कुल इन कुन तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह की मंजिलों में आने के लिए इकबाल का कलाम और उसकी तशरीहात, उसकी तफसीलात, उसके निकात पर गौर करना हमारे लिए ज़रूरी है। इकबाल, मैं अक्सर इससे पहले भी शायद आप हजरात की खदमत में अर्ज किया कि कुरान पढ़िए
اور قرآن کے مفاہیم اور حکمت قرآنی کو سمجھنا بھی ہو تو جہاں احادیث مبارکہ ائمہ کرام کے اقوال اور ان کے طرز زندگی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا جہاں جہاں بھی اظہار ملتا ہے اس سے استفادہ کرتے ہوئے خود اقبال کے کلام سے بھی استفادے کی ضرورت ہے۔ بلکہ میں نے یہ بھی کہا کبھی، چھوٹا منہ بڑی بات ضرور ہے، کہ اقبال کے کلام کے ذریعے سے بھی قرآنی حکمت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قرآن، اقبال نے ایک مقام پہ کہا ہے کہ قرآن میں ہو وہ تزن ہے مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار۔ کردار کا بنانا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن یہ جدت کردار کی کیفیت کیا ہے؟ کبھی اس پر بھی غور کرنا ہے کہ جدت کردار کی طرف کیوں اشارہ کیا گیا۔ تو اقبال کے کلام کو پڑھتے جائیے، بلکہ ایک منزل یوں بھی آئی، مجھ جیسے طالب علم نے بھی کوشش کی ہے کہ قرآنی تلمیحات اور اقبال کا کلام۔ شاعری میں ایک سنت ہوتی ہے تلمیح، شاعری میں ایک تلمیح ایک سنت ہے، شعراء اکرام استعمال کرتے ہیں۔ تلمیح سے مراد وہ کہ ایک اشارہ، ایک لفظ ہی اشارہ کر دیا جائے، ایک لفظ کا استعمال کر دیا جائے اور وہ اشارہ اس قدر بعید، اس قدر قریب اور اس قدر وسیع ہو جاتا ہے کہ وہ اشارہ سیدھے آپ کو اس مقام، اس واقعے کی طرف پہنچا دیتا ہے جہاں کہ یہ لفظ سے تعلق پیدا ہوتا ہے۔ قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا بھی ذکر ہے، انبیاء سابقین کا ذکر ہے ہی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا پورا ایک سمجھیے کہ صحیفہ ہے، بلکہ قرآن سارا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک مرقع ہے۔ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا گیا، پوچھا گیا کہ ام المومنین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ بتائیے کہ آپ کی شخصیت، آپ کا معاملہ، آپ کی ہدایت کا کیا معاملہ۔ سائل نے جو سوال کیا تو ام المومنین بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سائل سے خود سوال کیا، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ سائل کا سوال کا جواب یہ نہیں تھا کہ سوال کا سوال کیا جائے، لیکن اس سوال میں جو جواب مضمر ہے، چھپا ہوا ہے، پوشیدہ ہے، پنہا ہے، اس کی وسعت کا اندازہ کیجیے کہ بی بی ام المومنین نے یہ فرما دیا کہ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کانا خلقہ قرآن، یہ سراپا قرآن ہی، قرآن ہی تو زندگی سرکار کی رہی ہے۔ اقبال کے پاس یہی تو منزل آتی ہے۔ اقبال نے جن جن شخصیتوں کی طرف اشارہ کیا ہے، خواہ وہ طارق ابن زیاد ہو یا عبد الرحمن الداخل ہو جی، یا خود مرزا غالب ہو، کہیں بھی ان کی فکر کا جو انداز ہے وہ اسلامی مقصدیت اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی اتباع اور آپ کی شریعت کی پابجائی اور پابندی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ تو حضرت بلال یہ وہ سابقون الاولون میں سے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال میں مبعوث فرمائے گئے، پروردگار عالم نے آپ کو رسول و نبی کی حیثیت سے اعلان کرنے کا حکم دیا، آپ نے مکے کی وادی میں اس کا اعلان کیا۔ آپ تمام حضرات اہل علم ہیں، اہل فکر ہیں، اہل دانش ہیں اور تاریخ اسلام سے کما قو واقف ہیں کہ اسلام کی شروعات میں کن کن مصیبتوں کے ساتھ اس کی پذیرائی کم کم انداز میں ہوئی، اور پھر جیسا کہ معلوم ہے کہ ابتدا میں غریب اور غربا، مفلوک الحال، غلام، کنیز،
माशी तौर पर माशरती अंदाज में कमजोर नाचार लाचार ऐसे लोगों ने इस्लाम की जो तकवियत को पहुंचाने के लिए अपने आप को पेश कर लिया। तबंगर दौलतमंद उनको तो गुरूर और तकबर से अल्लाह ने दो चार कर दिया था, उनकी फिक्र में ये बात नहीं आ सकती थी कि इस्लाम क्या सिखाने वाला है। वो रवादारी, वो एकजहती, वो मोहब्बत, वो उनसत, उस तमाम कैफियत के साथ अकुल मुस्लिम के बाद जो बात आ रही है ये बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के जरिए से पेश फरमाई। साबिकुनुल अव्वलून, अव्वलीन मुसलमानों में जो ईमान लाने वालों में हैं, जहां मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, खवातीन में उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा ज़ौजा मुहतरमा, और फिर बच्चों में हजरत अली करम अल्लाह वज। इसी तरह वहां दो बातें आती हैं, बाज ये कहते हैं कि गुलामों में हजरत जैद हैं और बाजों में ये है कि बिलाल भी मौजूद है। असल बात ये है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की अजमतों और अपनी रिसालत और नबुवत का ऐलान फरमाया तो एक अचंबा उन लोगों को, कभी कहाँ है अंधे के खुदा पर कौन ईमान लाए, अरे खुदा दिखाई नहीं देता, ये जो 360 बुत काबतुल्ला में रखे हुए हैं, हर खानदान हर कबीले का एक बुत है, बल्कि हर शख्स का एक बुत है काबे के अंदर और काबे के बाहर, इन सब की नफी हो रही है और इलाह वाहिद की परस्तिश हो रही है और उसका ऐलान किया जा रहा है, ये आखिर कहाँ है खुदा। उनके काबिल लोगों ने कहा कि महाजा रसूल, अरे कैसा रसूल है, या कुलुत त्याम खाना खाता है, वो अमसुल अस्वाब बाजारों में घूमता है, अरे ये कौन सा रसूल है, कैसा रसूल है। हम तो चाहते, हम तो समझते थे कि अगर कोई खुदा है तो वो आसमानों से फरिश्तों को नाजिल करेगा, जो बेहतरीन समझिए कि पैकर में होगा, और फिर हम उसको खुदा मानने में हमको शायद पसोपेश भी ना हो। लेकिन ये हमारे ही दरमियान से उठकर, हमारे ही कबीलों के जैसे एक कबीले से एक शख्स उठा और उसने कहा कि मैं खुदा का फरिश्तादा हूं, खुदा के ने मुझे रसूल बनाकर भेजा है तुम्हारी हिदायत के लिए, तो कहां हम जैसा आदमी हमारी हिदायत करेगा। कुरान पढ़िए तो पता लगेगा, कुरान में साफ लफ्जों में कहा कि महाजा रसूल, अरे ये कैसा रसूल है, खाना खाता है, बाजारों में घूमता है, और ये हमको हिदायत करेगा। मगर परवरदिगार की मशीयत, उसकी फितरत, उसकी आदत इलाहिया तो कुछ और है। तफसीलात में गए बगैर, ये वही मौका था कि जब अव्वलीन साबिकुन अव्वलून मुसलमान हजरत बिलाल रबिया बिन उमैया, एक शख्स है समई खानदान का कबीले का है, बड़ा दौलतमंद, शकीउल कल्ब, जाबिर जालिम। अजीब बात है, गौर करके देखें हजरात, तो हमारी फितरत में परवरदिगार ने जो सालहियत रखी है, तो बाज फितरतों में परवरदिगार ने शकावत भी रखी है, जो अजली काफिर होते हैं उनका तो ठिकाना जहन्नम है ही, मगर जिनके कल्ब साले हैं, जिनके कुलूब में परवरदिगार की अजमतें आनी हैं, तो फिर परवरदिगार ने उनकी कैफियतों को भी अलग अलग अंदाज से बनाया है। यही हमारे पास फिक्र की बात है। अब वस्तक बरा वो काना मिनल काफिरीन, शैतान के बारे में साहब कह दे तकब्बुर, ये जो है इनकार की मंजिलों तक जाएगा। ऐसी ऐसी बारीक सी बातें जरूर हैं, लेकिन कलाम इकबाल को पढ़िए तो मालूम होगा कि ऐसी बातें खुल खुल कर हमारे सामने आ रही हैं,
और उनके सामने आने के बाद एक ही बात पर हमारी बात मरकूज हो जाती है और वो कुछ और नहीं है, मोहब्बत, हुब। और उसी को जरा सुपरलेटिव डिग्री में या सेगए अफजल तफजील अगर मैं कहूं, जरा मोटा सा लफ्ज हो जाएगा उसमें, तो वो इश्क है। कुरान में इश्क नहीं मिलेगा, लफ्ज नहीं मिलेगा, हुब जरूर मिलेगा। अभी मैंने जो आयत पढ़ी, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, हुब है, मोहब्बत है। ये मोहब्बत ही तो है जो इंसान को इंसान से जोड़ती है, एक मियां को बीवी से जोड़ती है, एक बच्चे को बाप से जोड़ती है, एक पड़ोसी को पड़ोसी से जोड़ती है। अगर इसके अंदर तकब्बुर आ जाए, अनानियत आ जाए और किसी किस्म का शकावत, किसी किस्म की शकावत आ जाए, तो फिर वो मिलने नहीं पाते। वो नदी के दो किनारे जरूर हैं जो कयामत तक चलते रहेंगे, बहते रहेंगे, लेकिन आपस में मिलेंगे नहीं। अजीब बात। तो हजरत बिलाल का मालिक रबिया को जब मालूम हुआ कि बिलाल जो मेरा गुलाम है, जर खरीद गुलाम है, एक बात आपके इल्म में है, वो जमाना भी था कि जब बुर्दा फरोशी होती थी, बुर्दा कहते हैं गुलाम को, बाजारों में इंसानों को बेचा जाता था सामान, साजो सामान, अशिया की तरह, तनाम तनोमन, ताकतवर, जसीम, खूबसूरत, बच्चा, बड़ा, हसब आदत, हसब जरूरत गुलामों को खरीदा जाता था। और ये नई बात नहीं है, शायद जरा गौर करके देखें तो आज भी गुलाम बिक रहे हैं। सिर्फ गौर करने की जरूरत है, मैं सिर्फ इशारा कर रहा हूं। ये गुलाम और उनका मालिक अगर गौर करके देखें तो हम भी गुलाम हैं, लेकिन किनके? उस पाक परवरदिगार के। बंदे के माने गुलाम के हैं, अब्द के माने गुलाम के हैं। अगर किसी का नाम अब्दुल्लाह है तो वो अल्लाह का बंदा है, बंदा के माने अल्लाह का गुलाम है। गुलाम की आदत क्या है? अपने मालिक के हुक्म की पाबंदी, पाबजाई करे। और हम ऐसे गुलाम हैं जो अपने मालिक की उदुल हुक्मी में रिकॉर्ड रखते हैं, ऐसा रिकॉर्ड रखते हैं कि इसका जवाब नहीं। मैं जो काम कर रहा हूं मेरा रिकॉर्ड अपना है, और कोई दूसरा कर रहा तो उसका रिकॉर्ड अपना है। हर शख्स अपनी अपनी फिक्र के साथ जहां पाबंदी कर रहा है वहीं उदुल हुक्मी भी कर रहा है। जरूरत क्या है? अंबियाए साबिकीन से लेकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तालीमात का अगर गौर और फिक्र का अंदाज सोचें, खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तो तरबियत दी कि शरीयत मुहम्मदिया की पाबंदी, इत्तिबाए रसूल क्या है, तुमको परवरदिगार से खरीब करने वाली बात है। अंताबुदुल्लाह कअन्नक तरा, कि तुम खुदा की इबादत ऐसी करो जैसे कि उसको देख रहे हो, है ये मंजिल आप पास? क्या इबादतें हैं हमारी? तो छोड़िए, रबिया को मालूम हुआ तो उसने कुछ नहीं किया, गुलाम है, कहा कि मेरे साथ चलो। अरब की तपती रेत में, अरब की गर्मी आज भी गर्मी है, एक दो महीने पहले हाजिर होने का इत्तेफाक हुआ, 54-55 टेम्परेचर चलता है, जिसे कहा जाता ना कि दाना डालिए तो भून लीजिए, उस गर्मी और उस तपिश में अंगारों की तरह रेत के जर्रात पर बदन के सारे कपड़े उतार कर रबिया ने बिलाल को लिटा दिया। और उस गर्मी में जब पीठ गर्म होगी, आग लगेगी, तो गर्म पत्थर भी सीने पर रख दिया गया और कहा क्या गया कि ये जो इस नए मजहब को तुमने इख्तियार किया है इससे इनकार करो तो तुमको इस तमाम मुसीबतों से नजात और तुमको बड़ी आसानियों से मैं दोचार करूंगा। आपका जवाब ये था कि नहीं,
अहद, अल्लाह एक। आप अपनी जबान से सिर्फ अहद कहते, क्योंकि परवरदिगार के महबूब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बता दिया था कि इस पूरी कायनात का खालिक आपका हमारा परवरदिगार एक है, मैं उसका रसूल हूं और उसके सिवा किसी की परस्तिश, उस किसी की इबादत न की जाए। वो दिल में इस कदर रासिख हो जाती है बात हजरत बिलाल के, कि उन्होंने यकीन कर लिया, और वो यकीन की मंजिली तो है, इकबाल ने यही तो यकीन बताया है। फिर एक बार याद दिलाता हूं वो शेर, यकीन महकम अमल पे हम, तीसरा टुकड़ा मोहब्बत फातह आलम, और जहाज जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। उसके एक आगे का शेर भी बड़ा मजे का है, हुकूमत बादशाही इल्म अशिया की जहांगीरी, हुकूमत बादशाही इल्म अशिया की जहांगीरी, ये सब क्या है फकत एक नुक्ते ईमा की तफसीरें। एक नुक्ता अभी ईमान के नुक्ते तक पहुंच रहे हैं। ईमान क्या है ये तो साबिकून अल्लावलून से पूछो, कि जिन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, और इन्हीं दीदार करने वालों में हजरत बिलाल भी। हजरत बिलाल इकबाल लिखते हैं, चमक उठा जो सितारा तेरे मुकद्दर का, हबस से तुझको उठा लाया, हिजाज में लाया, हुई इसी से तेरे गम गते की आबादी, और तेरी गुलामी के सदक़े हजार आजादी। देखिए हमारे दौर का कोई शायर है, उन्होंने लिखा, मोहम्मद की गुलामी है सनद आजाद होने की। जरा गौर करके सुनिए, मोहम्मद की गुलामी है सनद आजाद होने की। अगर आपको आजाद होना है तो फिर गुलामी मोहम्मद बन जाइए, तो हर तरह की आजादी मैसर आ जाएगी। इकबाल लिखते हैं, वो आस्तां न छुटा तुझसे एक दम के लिए, और किसी के शौक में तूने मजे सितम के लिए। लफ्जियात तो अपनी जगह है, लेकिन इस लफ्जियात के पीछे जो जज्बा, जो मोहब्बत, जो कॉन्सेप्ट, जो उसको अंदाज कह रहे हैं, जो तनाजुर वो पेश करना चाह रहे थे, उनके सामने जो मंजर, जो मकसद था वो है। जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, जफा के माने सितम, मुसीबत, आलाम। जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, सितम ना हो तो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं। असल बात ये है कि हर चीज अपनी जिद से पहचानी जाती है। बुलंदी को उस वक्त तक आप बुलंदी नहीं समझ सकते जब तक कि आपके सामने पस्ती का तसव्वुर ना हो। तबंगरी को आप उस वक्त तक तबंगरी नहीं कह सकते जब तक कि आप गुरबत के अंदाज को न समझ सकें। अलल हाजल कियास हर चीज की जिद से आप इस बात का अंदाजा कर सकते हैं कि सच क्या है, हकीकत क्या है। तो सितम के मोहब्बत के लिए सितम जरूरी है, वरना मोहब्बत मोहब्बत ही नहीं मालूम होगी। आगे लिखते हैं, नजर थी सूरत सलमा अदा शनास तेरी। सलमान फारसी, हजरत सलमान फारसी मजूसी थे, आतश परस्त थे। आपने आतश परस्ती के जमाने में किसी राहिब से यह सुन लिया था कि एक ऐसे पैगंबर आने वाले हैं जो खुदाई लिल्लाहियत और खुदाए वाहिद की परस्तिश और इबादत के लिए ऐलान करेंगे और लोग उनकी इत्तबा करेंगे, उनकी शरीयत की पाबंदी करेंगे। बस इनके दिल में ये बात घर कर गई कि उस रसूल और उस नबी को तलाश किया जाए। ये सलमान फारसी, बहुत तफसील के बाद हजरत सलमान फारसी जब खुबा की मंजिलों में आते हैं, खुबा की वादी में पहुंचते हैं, तो उनका मालिक जब बाग में
खेत में खजूर के दरख्तों पे काम कर रहे थे, अपने किसी दोस्त से वो कहने लगा कि मैंने सुना है कि मदीने में एक शख्स आया है, कबीले का सरदार मक्के से होकर आया है, और वो एक नए दिन का ऐलान कर रहा है, और लोग जौक दर जौक उसकी तरफ आ रहे हैं, खुबा के पास ठहरा हुआ है। ये फौरी कूदे अपने बाग के पास है, बाग कहाँ है, कौन है? उसके मालिक ने आके, अरे तुम गुलाम हो, तुम्हारा काम जो है बाग में काम करना, चलो तुमसे क्या नस्बत तुम्हारी इस बातों से। लेकिन सलमान फारसी को बात लगी हुई थी, तस्करतन चूंकि सलमान फारसी भी गुलाम थे इसलिए मैं अर्ज कर दे रहा हूं। उनके रहबर ने, उनके समझाने वाले राहिब ने बताया था कि इनकी पहचान यह है कि वो सदका नहीं लेते, वो ज़कात नहीं लेते, लेकिन तोहफा जरूर कबूल कर लेते हैं। मुख्तसरन ये कि सलमान फारसी पहुंचने के बाद कहा कि आप वो बुज़ुर्ग हैं, आपकी वो हस्ती है कि जो यहाँ एक नए दीन के ऐलान के साथ तशरीफ़ लाई है। तो आपने कहा कि हाँ, क्या बात, तो ये मेरी तरफ से कुछ सदक़े का माल है, मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने तवज्जो नहीं फरमाई और उसको हटा दिया। दूसरी मर्तबा उसने ज़कात के तौर पर जो अजनास या कुछ तोहफे के तौर पर उसने पेश किया, तोहफा नहीं था, आपने उसको भी कबूल नहीं किया। कि दरअसल वो पहचानना चाहते थे कि क्या वाकई वो नबी वो रसूल हैं कि जिसकी इत्तला उनके राहिब ने, उनके उस्ताद ने, उनके रहबर ने दी थी। जब आप तीसरी मरतबा कहते कि ये मेरा अपना कमाया हुआ कुछ माल है, उसका मैं आप तोहफे के तौर पर आपको पेश कर रहा हूँ, तो आपने उसको कबूल किया, खुशी का इजहार किया, और फिर आप दाखिल इस्लाम हुए। तफसील है सलमान फारसी। इकबाल ने तलमी, मैंने अभी कहा कि एक इशारा कर देते हैं तलमी का, और फिर बात कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। कहा कि नजर थी सूरत सलमा अदा शनास तेरी, और शराब दीद से बढ़ती है प्यास तेरी। देखिए, जिस कदर आप मोहब्बत किसी से करते हैं, उतनी ही मोहब्बत उस वक्त और बढ़ जाती है जब आप दीदार के तालिब हो जाते हैं। एक बार देखने से जी नहीं भरता। रब्बी उन्जुर इलैक, मूसा ने कहा कि अल्लाह मियाँ मेरी तरफ देखो, क्या तड़प थी मूसा अलैहि सलाम की। अल्लाह मियाँ बोले मेरी तरफ देखो, अरे कब तक देखो, अरे कैसा देखेंगे। मगर वो तड़प गौर करके तो कहा, जवाब क्या आया, लंतरानी, तुम नहीं देख सकते। रब्बी उन्जुर इलैक, तो कहा लंतरानी, फिर क्या करें। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया मूसा को, अरे मेरी तरफ क्या देखते, जरा झाड़ की तरफ देख लो। अब तफसीलात वो अलग है। जलाले खिबरियाई का मंजर ये है कि तूर खाकिस्तर हो गया, मूसा बेहोश होके गिर पड़े। ये मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान कह रहा है। होश में आए तो मालूम हुआ कि मंजर ही बदल गया है, और कहा कि हमने आपको रसूल बनाकर भेजा है, फिरौन के पास जाइए, हिदायत कीजिए। वो सरकश है, बागी है, खुदाई का दावा कर रहा है, अपने आप को खुदा की मुमासिल ठहरा रहा, बल्कि खुदा कह रहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंजिलों में क्या क्या वाकयात को दोहराया जाता है। यहां है, अब फिर एक और मंजिल आ रही है। तुझे नजारे का मिसले कलीम सौदा था। देखिए, एक लफ्ज सौदा है, अक्सर लोग सौदा सुलूफ बोलते हैं। शायरी का बड़ा अजीब मजा भी है, शायर शायर को शेर की जबान में समझने के लिए कुछ उसके जरूरियात से भी वाकिफ होना जरूरी है। हमारे जिस्म में भी चार चीजें, इंसान को चार चीजों से बनाया गया है, आबो आतिश बादो खाक, ये अनासिर हैं चार। इन चार अनासिर से आदमी की समझिए तरतीब हुई है। इकबाल ने इसी तरह, गालिब ने इसी तरफ कहा है, मुजमहिल हो गए खुआ गालिब, अब अनासिर में ये थे ताल कहाँ।
ये चार अनासिर में इतदाल, जहां तेदाल नहीं हुआ बिगड़ जाती थी। वो इतदाल क्या है? आब व आतिश बादो खाक, पानी हवा मिट्टी और ये आब व आतिश आग, ये चारों चीजें हैं आपके पास। आग भी है, गुस्सा आता नहीं आपको? आग बरसाते हैं हम लोग, जब हम गुस्से में होते हैं तो आग बरसती है, और जब हम ठंडे हो जाते हैं तो बड़ा अजीब मामला हो जाता है। आब व आतिश बाद हवा खाक मिट्टी, ये सब हम हमारे सामने है। इकबाल ने इस चार अनासिर को मुसलमान बना दिया। कहारी वो जब्बारी मलकूत वो जबरूत, इन चार अनासिर से तो बनता है मुसलमान। मुसलमान बनाने के लिए फिर चार अनासिर की जरूरत है। ये चार अनासिर क्या है? कहारी भी है, सत्तारी भी है, जब अरे अजीब अजीब है। माफ करने का मंजर आया आपको तो आप माफ कर देते। यहां इशारा किया सौदा, तो ये चार चीजें, इसको कहते हैं हकीमों की जबान में चार खिलतें। खिलत कहते हैं खै खा खै लाम तो है। चार चीजें सफरा, सौदा, बलगम, खून, ये चार चीजें। इसमें भी इतदाल ना हो तो जिस्मानी कैफियत आपकी डामाडोल हो जाती है। तो सफरा है, ठीक है, गॉल ब्लैडर रहता ना हमारे पास, क्या बोलते हैं उसे, पित्ता, पित्ते में फतरी आ जा रही है आजकल। हाजमे का पूरा निजाम इस सफरे पर है। डॉक्टर साहब तशरीफ फरमाएं, इस्तेफादा करें आप। मैं तो एक बहुत नाकिस तालिब इल्म हूं, सिर्फ कह दे रहा काम है। सौदा दिमाग की वो कैफियत है कि एक जुनून तारी हो जाता है, एक फिक्र में आदमी डूबा होता है, उसको कहते हैं सौदा। सौदाई हो गया है, पागल हो गया, दीवाना हो गया है, जुनूनी हो गया है। सौदा, सौदा एक कैफियत का नाम है कि किसी एक तरफ आदमी उसी जानिब रुख करता है, बस वही कहता है, वही सुनता है, वही करता है, वही जमता है, उसको कहते हैं सौदा, सौदाई। मगर सौदाई का क्या सौदा उन्होंने सहन में रखा? नजर तुझे नजर रहे मिसले कलीम सौदा था। वही मूसा अलैहिस्सलाम के दिमाग, वो जो कलीम की कैफियत है दीदार की, एक फिक्र उनके जहन में दामनगीर हो गई थी कि बस खुदा को देखना है। तो बिलाल के जहनों फिक्र को इकबाल तर्जुमानी कर रहे हैं कि क्या है तुझे नजारे का, किसका नजारा है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाब में पहुंच रहे हैं। उवैस ताकत दीदार को तरसता था। जानते हैं उवैस करनी को आप? ये वो उवैस करनी तो हैं कि जिनके दिन को देखने का एजाज हासिल नहीं हुआ। हजरत उवैस करनी जी करन के रहने वाले, हजरत उवैस करनी का आलम यह था कि आपको देखने के लिए बेताब थे, बल्कि एक रिवायत यह कि वो चले आए, ऊंट पर सवार थे, पहुंचने वाले थे। लोगों ने कहा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाब में पहुंच के कहा कि उवैस आने वाले हैं, तो कहला भेजा कि उवैस से कहो कि उनकी वालिदा बहुत अलील हैं, उनकी खिदमत अफजल है, मेरी मेरे दीदार से कहीं ज्यादा उनकी खिदमत में तुम रहो तो ज्यादा है। जरा गौर तो कीजिए कि माँ की मोहब्बत और माँ की अजमत का क्या मकाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दिया। सहाबियत का मर्तबा एक तरफ है, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक हजरत उवैस करनी वालिदा मोहतरमा की खिदमत में पहुंचते हैं। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। अब एक साहब कदमों के नीचे ढूंढ रहे हैं जी, अरे ऐसा ढूंढने वालों को जन्नत थोड़ी ही मिलती है। यहां एक शेर में उन्होंने दो तलमीहें पेश कर दी, एक कलीम की तरफ इशारा किया और दूसरे उवैस की तरफ इशारा किया। फिर मदीना तेरी निगाहों का नूर था गोया, और तेरे लिए तो ये सहरा ही दूर था गोया। मदीने में पहाड़ नहीं है,
मदीने में बाहर नहीं है, जरा और आउटस्कर्ट्स में है, लेकिन मदीने में नहीं है। कोहे तूर वादिये तय में है वो, और यहां बिलाल के हक में मदीना ही तूर ठहरा, और उस जलवे लायबत मोहब्बत और गैर मामूली बेमिसाल दीदार के लिए आप बेचैन। आगे और बढ़ रही बात, मैं छोड़ के आगे पढ़ रहा हूं एक शेर। अजां अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज इसके नजारे का एक बहाना बनी। मैंने अभी कहा कि अंताबुदल्लाह का अन्नक तरा, हदीस में आया है कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसी करो कि जैसे उसे देख रहे हो। अगर ये मुमकिन नहीं है तो इतना तो सोच लो कि वो तो तुमको देख ही रहा है, क्या वो आजीज है देखने से? नहीं। ये पहली नज्म का अंदाज देखिए तो मालूम हुआ कि इकबाल ने बिलाल की कैफियतों को पेश करते हुए एक अंदाज में, और लिखा ये कि खुशा वो वक्त के यसरिब मकाम था उसका, खुशा वो दौर के दीदार आम था उसका। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार आम था, जो मोमिन जो मुसलमान होते वो साहबी के मरतबे पे फायज हो जाते, और एक दीदार आम है। यसरिब मदीने को कहा जाता था, यसरिब जो है वो मकाम है जो आज मदीना है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले भी वो यसरिब कहलाता था, लेकिन जब मदीने में आपकी तशरीफ़ आवरी हुई तो उसका नाम हो गया मदीनतुर रसूल। मदीना दरअसल अरबी में कहते हैं शहर को, रसूल का शहर, लेकिन अब उर्फ़ आम में एक चीज को मुसलसल कहने से वही मकाम बन जाता है। तो मदीना दरअसल मदीना शहर है, शहर है रसूल, तो मदीनतुर रसूल। अब मदीनतुर रसूल कहने के देखिए मदीना कह दें तो सिर्फ सरकार ही के शहर मुबारक का नाम। तो यसरिब मकाम बिलाल का और दीदार आम रसूल का है। एक बात, ये पहली नज्म जो बांगे दरा के इब्तदाई नज्मों में शामिल, और फिर उसके बाद ये दूसरी नज्म, एक इस अंदाज से इकबाल ने लिखी है साहब, और अगर आपके दिल में मोहब्बत रसूल मौजन है, बखुदा मैं कहूँ आप तड़प जाएं इस नज्म को पढ़कर कि किस अंदाज से इकबाल ने अपने वालेहाना जज्बात को बिलाल के उन्वान से जाहिर करने की कोशिश की है। कहा कि लिखा एक मगरबी हक शनास ने अहले कलम में जिसका बहुत एहतराम था, जोलान गाहे सिकंदर रूमी था एशिया, गर्दों से भी बुलंद तेरा तर उसका मकाम था। तारीख कह रही है कि रूमी के सामने दावा किया जो पोरसो दारा ने खाम था, दुनिया के इस शहंशाह अंजुम सिपाह को हैरत से देखता फलक नील फाम था। आज एशिया में उसको कोई जानता नहीं, तारीख ना भी उसको पहचानता नहीं। मगरबी एक शख्स एक फिलासफी ने तकाबुल करते हुए, इसकी तफसील है पूरी, मैं इस तफसीलात क्योंकि वक्त बड़ा कम होता है हमारे पास, अजीब बात है, और यहाँ मैं अर्ज करता हूँ अक्सर कभी कभी होता ये है कि मैं सोच कर आता हूँ कि कुछ बोलूँ, लेकिन आप लोगों की मोहब्बतें देखकर और मुझ तालिब इल्म में एक अजीब समझे जज्बा आ जाता है कि कुछ बातें आप खिदमत में पेश कर दूँ। नतीजा ये होता है कि वो कभी कभी अपनी जगह से हट भी जाता हूँ मौजू से, लेकिन खींच के फिर ला लेता हूँ अपने आप को। यहाँ ये बात बताई जा रही है कि हजरत रूमी मौलाना रूम जो इकबाल के पीर व मुर्शिद हैं, उनकी एक मुकम्मल नज्म है पीर रूमी मुरीद हिंदी, पूरी नज्म सवाल जवाब देख लीजिए, आलम बाला में आलम तकय्युल में सवाल कर रहे हैं खुद जवाब दे रहे हैं। ये कैफियत तो आप पे हम पे भी तारी हो जाती है, कभी कभी आप अकेले में अपने आप से बात करते हैं, न सिर्फ बात करते हैं बात सवाल करते हैं, सवाल का जवाब भी देते हैं, अच्छा भी जवाब देते हैं बुरा भी जवाब देते हैं। और कहीं जाके मुतमईन न हो तो फिर वो बात किसी और के सामने दोहराते हैं बड़ी एहतियात के साथ, कहीं ये पता ना लगे कि ये सारी बातें मैं अकेले में कर चुका हूं।
ये नफ्सियात है, इंसानी नफ्सियात है। पीर रूमी और मुरीद हिंदी का ये जो मुकालमा है, इकबाल पढ़ी है तो वो बाले जिब्रील में, अरे मजे की बात है। सारा कलाम पढ़ते जाइए। इकबाल तो बस, इकबाल ने कहा लेकिन बिलाल वो हबशी ज़ादा ए हकीर। हबश के रहने वाले सियाफाम गुलाम ज़ादे अरब को हिजाज आ गए। हिजाज आने का मकसद उन्होंने ये बताया, कुछ और मकसद नहीं है। अपनी इब्तदाई नज्म में उन्होंने कहा कि हबश से हिजाज वो मोहब्बत व रसूल की मोहब्बत ले आई, और परवरदिगार का ये निज़ाम था कि जैसा कि कहा गया ना कि जहां जर्रात नूर के उसी मुकाम पर मरकूज हो जाते हैं जहां आफ्ताब मौजूद है। थोड़ी देर के लिए आफ्ताब से जो किरणें निकल रही हैं, इन तमाम किरणों को वापिस जाने का हुक्म अल्लाह ने दे दिया तो कहां जाएगी? आफ्ताबी में तो जाएगी, या हमारे घर उतरेंगे? यही बात है। लेकिन बिलाल वो हबशी ज़ादा ए हकीर, फितरत थी जिसके नूर नबूवत से मुस्तनीर, नूर नबूवत से मुनव्वर हो चुकी थी फितरत अंदर की। इस वास्ते मैंने भी कहा कि एक सालेह फितरत जो होती है, नेक जो फितरत होती है, वो कहीं ना कहीं जाहिर हो जाती है, और बदखिमाश आदमी की फितरत में कहीं ना कहीं फितूर होता है। तो जिसका आमी अजल से हुआ सीने बिलाल, महकूम इस सदा के हुए शहंशाह व फकीर, होता है जिससे अस्वदो अहमर में इख्तलात। ये देखिए यहां से बात होता है जिससे अस्वद काला, अहमर सुर्ख या गोरा, इख्तलात बाहमी तौर पर मिलना, और फिर करती है जो गरीब को हम पहलुए अमीर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल वदा में जो खुतबा इरशाद फरमाया, साफ लफ्जों में कह दिया कि आज ये ऐलान सुन लो कि अमीर और गरीब का कोई तफावत नहीं, गोरे और काले में कोई फर्क नहीं है, बड़े और छोटे में कोई इम्तियाज नहीं है, और तो और नस्ल और रंग का भी कोई फर्क नहीं, गुलाम और आखा में भी कोई फर्क नहीं, मर्द और औरत का भी मामला अलग अलग जरूर है, लेकिन अजमतों के लिए देखा जाए तो वहां भी नहीं है। हाँ, परवरदिगार का हुक्म तुम्हारे सामने ये रहेगा कि आज तुम्हारे पास दौलतमंद अपनी दौलत की वजह से तफाखुर का इख्तियार नहीं कर सकता, बड़ा अजमत वाला नहीं हो सकता। कब होगा अजमत वाला? साहिब तौकीर उस वक्त होगा कि कहा इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि तुम में मुकर्रम और मुअज्ज़ज़ और मुमताज वही शख्स है जो साहिब तकवा है, दौलतमंद नहीं, साहिब जायदाद नहीं, खानदान वाला नहीं, औलाद वाला नहीं। एक फर्क और इम्तियाज बता दिया ये हुज्जतुल वदा का। आपको बता दूं ये भी कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जमाने में माइक नहीं था, लाउड स्पीकर नहीं था, 1,40,000 से ज्यादा साहबा इकराम मौजूद है, तारीख के एतबार से कह रहा हूं, करीब 1.5 लाख मुसलमानों का इज्तिमा है हुज्जतुल वदा पर। सरकार आखिरी खुतबा इनायत फरमा रहे हैं, कुरान की आयत नाजिल हो रही है, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ितु लकुम अल-इस्लाम दीन। अरे आज इस्लाम की वजह से हम आप, हमने आपके दीन को पसंद कर लिया है और मुकम्मल कर दिया। ऐसे मौके पर सरकार फरमाते हैं कि मेरे दो नकीब दरमियान में लोगों के खड़े रहे, क्योंकि वो बुलंद आवाज के, उनकी आवाजें बहुत बुलंद। एक हजरत बिलाल हैं और दूसरे रबिया हैं, ये दो नकीब हैं। हजरत बिलाल को भी हुज्जतुल वदा के वक्त एक नकीब बन जाने की एक अजमत से दो चार कर दिया परवरदिगार के हबीब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक हबशी ज़ादे, गुलाम ज़ादे, अरे मकाम देगी क्या मकाम है? गुलामों का क्या मकाम है? सलमान फारसी और जैद बिन हारसे का आलिम है कि सिपासालार बने उनके बेटे उसामा बिन जैद जी। साहबा इकराम परेशान हो गए कि बड़े बड़े जलीलुल कदर साहबा हैं, उनकी कमांड में जाएंगे गुलाम जाने के? हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि हाँ, ये मेरे रसूल का हुक्म था और मेरे रसूल ने आपको
यानी उसामा बिन जैद को सिपा सालार बनाया था उस काफिले का, उस लश्कर का, तो फिर उसमें जरा बराबर भी फर्क नहीं आया। जरा गौर की, यही फर्क हो इम्तियाज बंदा व आखा का मिटाने वाली हस्ती रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और क़यामत तक, क़यामत क़यामत तक ये निज़ाम इस्लामी आज हम में जो अगर राज हो जाए तो फिर कोई तफावत बरकरार नहीं। हाँ, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम की मंजिल जरूर है। तकवे के माने नमाज़ा पढ़ना नहीं है भाई साहब, रोजे रखना, नमाज़ें पढ़ना, सब सब अपनी जगह है, मुसलमा है, बहुत ही मुतबरक मुतबरिक और बहुत ही गैर मामूली। लेकिन तकवे के माने असलन देखा जाए डरना है, किससे डरना है? अहकाम इलाहिया से, अवामिर से, पाबंदी अवामिर की और नहीं यानी इनकार की। अल्लाह ने कहा कि ये करो, करना, ये मत करो, नहीं करना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल वदा के वक्त सबसे पहला जो तकरीरी अंदाज आपने अख्तियार किया, तो पहले आप कलिमात में फरमाया कि रिबा से बचो, रिबा सूद हुकुम है। जरा गौर करने की बात है, अब हमारे पास क्या क्या हो रहा नहीं मालूम। अब आपकी तफसीलात हुज्जतुल वदा खुद एक उनवान है, इस कदर वसी उनवान है कि बस पूछिए नहीं, एक एक क्लास की अगर आप वजाहत करते जाएं तो कई किताबें लिख सकेंगे, ऐसे कई क्लासेस हैं उसमें। यहां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी नस्बत को बिलाल के जरिए से रसूल अकरम के आशिक इकबाल बताते हैं कि क्या होता है जिससे अस्वद अहमर में इख्तलात, करती है जो गरीब को हम पहलुए अमीर, है ताजा आज तक वो नजा नवाए जिगर का गुदाज, सदियों से सुन रहा है जिसे गोशे चरख पीर। चरख कहते हैं आसमान को, बूढ़ा चरख यानी अब आसमान बहुत बूढ़ा हो गया है, मतलब एक इस्तलाही है। आखिर में इसे लिखते हैं इकबाल, किसके इश्क का ये फैज़ आम है, इकबाल किसके इश्क का ये फैज़ आम है, रूमी फना हुआ हफ्सी को दुआम है। आज हफ्सी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आशिकज़ार, हजरत बिलाल की मोहब्बतों का आलम है। इस मोहब्बत का एक मंजर आपके सामने पेश करता हूँ, करीब वक्त है। हजरत बिलाल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल के बाद शाम चले गए थे, शायद आज भी शाम में आपका मज़ार है। और बहुत दिनों के बाद हजरत उमर के ज़माने में, उमर बिन खत्ताब के ज़माने में अब तशरीफ़ लाए, मदीने में चर्चा हो गया कि बिलाल आ गए, बिलाल आ गए, बिलाल आ गए। हजरत हसनैन, हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन जी दौड़े दौड़े पहुँचे, बिलाल उन दोनों शहजादों को देखते हुए आप दीदा हो गए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आ गई, बेख्तियार होने लगे, बेख्तियार होने लगे। और शहजादे दोनों बहुत ही आपसे मोहब्बतों के साथ लिपटे हुए, खैर खैरियत के बाद दोनों शहजादों ने कहा कि बिलाल अरसा हुआ है आपकी अजां हमने नहीं सुनी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशाक़ज़ार ने कहा कि शहजादो मुझे इस बात की इजाज़त, इस बात पर मायल मत करो, इस बात को मजबूर मत करो कि मैं आज़ाद हूँ, मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद आज़ाद देनी छोड़ दी। आप बोलेंगे क्या बात हुई, मैं फतेह मक्का का मंदिर आपके सामने रखता हूँ, फतेह मक्का में हुजूर तशरीफ लाए, तमाम मसाइल के दो चार होने के बाद जब अख्तर अजा हुआ तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल को हुक्म दिया कि बिलाल देखते क्या हो, काबे की छत पर चढ़ जाओ और अजा दो। हजरत बिलाल ने कहा रसूलुल्लाह काबे की छत पर तो चढ़ूंगा और अजा दूंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़,
लेकिन अब तक मैं अजां आपकी तरफ देखकर देखता था, अब मैं चाबी की छत पर चढ़ के किसकी तरफ इशारा करके नमाज अजां दूं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेरी तरफ दे। यही मंजर है मदीने में, बिलाल आए हुए हैं, शहजादों ने मजबूर किया, हजरत उमर और तमाम साहबी जो उस वक्त हयात थे आए पहुंचे, कहा कि बिलाल वक्त अजां भी है और अजां दो। हजरत बिलाल ने अजां देनी शुरू की, लेकिन तारीख बताती है कि जब अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कलिमात की मंजिल आई तो वह आपसे अशहदवंद के आगे कलिमा अदा नहीं हो सका, और जैसे ही आपने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहा मदीना पूरा रो पड़ा, एक इज्तिहाम, एक आंसुओं की एक बुछार हो गई, एक रोमराट टूट गई लोगों में कि आज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात के बाद पहली मर्तबा मौज़िन रसूल अजा दे रहा है मदीने। मोहब्बत कहा यह कि मोहब्बत जिसको देते हैं उसे फिर कुछ नहीं देते, उसे सब कुछ दिया है जिसको इस काबिल नहीं समझा। मोहब्बत के काबिल ना समझने वाले के लिए दुनिया मिल गई है, लेकिन मोहब्बत को जिसको मिले उसको कुछ नहीं। इसी वजह से इकबाल ने कहा कि अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, तू मेरा, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन। और पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की वो बात, और तू झुका जब खैर के आगे न तन तेरा न मन। बात तो ये है मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इकबाल के कलाम को पढ़ते जाइए तो हिकमत कुरानी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के ऐसे ऐसे पहलू, ऐसे ऐसे जाविये, ऐसे ऐसे मंजर आपकी आंखों में तैरते नजर आएंगे कि जिससे सिर्फ मोहब्बत रसूल और इताअत रसूल के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन इस्लाम और परवरदिगार की परस्तिश और उसकी इताअत पर ही हमारा खात्मा हो सकता है। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ि मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। रह गई रस्म अजान, रूह बिलाली ना रही, आज का ये हाल है। इससे बोला याद है आपको, रह गई रस्म अजान, रूह बिलाली ना रही। अब वो सभी चीजों पे अप्लाई होती है, सभी चीजों पे। फलसफा रह गया, फलसफा रह गया, तिलकीन गजाली न रही, रह गई रस्म अजान, रूह बिलाली ना रही। ये शेर वो उससे ज्यादा ये है के लहजे में तफावत नहीं दोनों के, मगर कुछ अवशेर बोल है, मुल्ला की अजा और है मुजाहिद की अजा, वो एक अलग मंजिल। बहरहाल बिला, हजरत बिलाल की अजा के बारे में जिसका याद आया तो मैंने आपसे अर्ज किया। हजरत बिलाल का चूंकि जिक्र है इस वजह से मैं अर्ज कर रहा था, तो बहरहाल आपने देख लिया कि किस कदर मक्स वाला खिताब था। अल्लाह करे कि इनके जोर खिताबत में और इजाफा हो, हम सबकी दुआ है। आपको याद होगा, आपको मालूम होगा कि आज हमारे बुलेटिन तकसीम हुए हैं, वो ज़रूर लेते जाइए, उसको दावतनामा बना के हजरात आप कोशिश करें कि इन महाफिल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा नौजवान भी शरीक हों ताकि अल्लामा इकबाल के कलाम से वाकफियत हो। बात यह है कि अल्लामा इकबाल का कलाम बहुत से पहलुओं का है, लेकिन हम यहाँ कुरान, हदीस और तारीख इस्लाम, इससे बढ़ के हम कोई और चीज़ पर नहीं जाते। तो आज महफिल बर्खास्त होती है, चूँकि दुआ हो चुकी है, महफिल बर्खास्त होने का ऐलान किया।